ये बहुत मजा आ रहा है, ये बहुत मजा आ रहा है। यह सब कुछ कितना सुंदर है ना प्रिय दोस्त। हाँ, बहुत सुंदर है। ये लोग मेरे इस इलाके से दूर रहे तो ही अच्छा है। हाँ। दोस्तों, हमारे इलाके में सारे आम सूख गए हैं, सारे पेड़ सूख गए हैं और जो भी फल इन पर लगे हुए थे वो भी सूख गए हैं। अब हम क्या करेंगे? अब हम क्या खाएंगे, क्या पिएंगे? बहुत ही बड़ी उलझन है दोस्तों। हमें इसका उपाय सोचना पड़ेगा। हाँ, सोचना पड़ेगा। हमें कुछ विचार लगाना पड़ेगा। पास वाला इलाके में ऐसा बिल्कुल नहीं है। पास वाले इलाके में जहाँ नागराज रहता है वहाँ पर बहुत स्वादिष्ट आम लगे हुए हैं। वहाँ पर हम चलकर नागराज जी से हम थोड़े आम मांग लेते हैं तो हम आम खा लेंगे अगर वो दे देंगे तो। हाँ हाँ, चलो चलो। ये लोग कौन है जो इधर आ रहे हैं? ये देखो, यहाँ कितने मीठे रसीले आम हैं। ये हुड़ी बाबा, मजा आ गया। चलो चलो, ये चलो। दोस्तों, ध्यान से, कोई गलती ना हो पाए। मुझे भी अपने साथ ले चलो। मैं हूँ कोयल रानी। मुझे भी बहुत जोरों की भूख लगी है। मुझे भी उस इलाके में जाकर मीठे रसीले आम खाने हैं। मुझे भी अपने साथ ले चलो दोस्तों। ठीक है दोस्तों, चलो। तुम हमारे साथ चल सकती हो। चलो, मैं भी चलना चाहती हूँ। ठीक है, चलो। मैं सबसे आगे चलता हूँ और सब पर नजर रखता हूँ। ये हम यहाँ पहुँच चुके हैं। लगता है अब हमें एक साथ एक जगह बैठकर नागराज को बुलाना चाहिए। हाँ, तुम लोगों में इतनी हिम्मत कहाँ से आई कि तुम लोग मेरे इलाके में आने की कोशिश कैसे कर सकते हो? बहुत हिम्मत है तुम लोगों में। ये हिम्मत कहाँ से आई बताओ। नागराज जी, हमारे इलाके में रसीले आम पेड़ पूरी तरह सूख चुके हैं। हमें आपके इलाके में से कुछ रसीले आम मिल सकते हैं जो हमें अपनी भूख मिटानी है। इसके लिए तो आपकी बड़ी कृपा होगी। तुम लोग ऐसा सोच भी कैसे सकते हो कि मैं तुम्हें कुछ देने वाला हूँ? चले जाओ यहाँ से, चले जाओ। ठीक है दोस्तों, चलना ही पड़ेगा, कोई बात नहीं। चलते हैं, जल्दी जाओ। मुझे यहाँ तुम्हारा रहना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तुम लोग अपने इलाके में रहो।
दोबारा इधर आने की जरूरत मत करना। चलो दोस्तों, उन लोगों को तो मैंने भगा दिया। मैंने इस सूर्योदय से वहाँ पर यहाँ सब जगह ज्यादा धूप देने के लिए कहा था, ताकि मैं सर्वशक्तिमान रह सकूं। मुझे बहुत शक्ति मिल चुकी है, इतना पर्याप्त है। मैं यहाँ रोज पहरा देता हूँ। मुझे यहाँ तुम लोगों में से कोई मेरे इलाके में दिखना नहीं चाहिए। ये तो बहुत गलत कर रहा है नागराज। खुद को शक्ति प्राप्त करने के लिए दूसरों को दुख देता है, दूसरों को भूखा रखता है। ये तो गलत है। चलो दोस्तों, अब हम हनुमान जी को बुलाते हैं, उनकी पूजा करते हैं, उनका स्मरण करते हैं। जय श्री राम, जय श्री राम। जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमिरत हनुमत बलबीरा। संकट ते हनुमान छुड़ाए, जय हनुमान, जय हनुमान। ये कौन लोग जो मेरा नाम पुकार रहे हैं? मुझे शीघ्र देखना पड़ेगा। कौन हो तुम लोग? मुझे क्यों याद किया? तुम्हें कोई कष्ट है? जय श्री राम। प्रभु, प्रभु दया कीजिए प्रभु। प्रभु, हमारे पास हमारे इलाके में बहुत ज़्यादा धूप के कारण हमारे इलाके में जितने भी पेड़ हैं वो सब सूख रहे हैं प्रभु, और हम लोग भूखे रह रहे हैं। सारे पेड़ पे जो भी फल है वो सब सूख जाते हैं, जल जाते हैं, तो हम अपनी भूख नहीं मिटा पाते। हमारी सहायता कीजिए प्रभु। मैं देखता हूँ, तुम लोग चिंता मत करो। ये अजीब उलझन है। नदी के इस पार सारे पेड़ जले हुए हैं और नदी के उस तरफ सारे पेड़ हरे भरे हैं, और वहाँ पर सभी रसीले आम भी पके हुए हैं, वो भी स्वादिष्ट। मुझे जाकर देखना होगा। जय श्री राम, जय जय श्री राम। प्रभु, हमारी सहायता कीजिए। ठीक है, मैं देखता हूँ। जय श्री राम, जय जय श्री राम, जय श्री राम, जय जय श्री राम। बड़ी ही विचित्र बात है कि एक ही जगह, एक ही इलाके में दो अलग अलग जगहों पर एक तरफ सूखा है, अकाल है, और दूसरी तरफ हरा भरा पूरा जंगल भरा हुआ है हरे भरे पेड़ों से, और स्वादिष्ट आम लगे हुए हैं।
ये सूर्य देव की कैसी लीला है। लगता है सूर्य देव के पास जाना पड़ेगा। तुरंत सूर्य देव के पास चलता हूँ। जय श्री राम, जय जय श्री राम, जय श्री राम। सूर्यदेव, ये आपकी कैसी लीला है। एक तरफ जहाँ हजारों जीव जंतु भूखे मर रहे हैं, आपने उधर ज्यादा तेज के कारण सारे पेड़ पौधे और पेड़ पौधों पर लगे हुए फल जला दिए। और एक तरफ जहाँ केवल जंगल में नागराज निवास करता है, उसके इलाके में पूरी तरह धूप ज्यादा न कम देते हो और स्वादिष्ट फल उस इलाके में रहते हैं, जबकि वो फल को खाता भी नहीं। ऐसा क्यों? तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। ठीक है, मैं अब उसकी बातों में नहीं आऊंगा, सबको समान धूप दूंगा। मैं अभी अपना तेज कम कर लेता हूँ। जय श्री राम, जय जय श्री राम। दोस्तों देखो, हनुमान जी आ गए। दोस्तों प्रणाम प्रभु, जय श्री राम। अब मैं तुम्हें आशीर्वाद देता हूँ कि तुम्हारे इलाके में स्वादिष्ट फल होंगे, कभी भी अकाल नहीं पड़ेगा। तुम लोग अच्छे से रहो। धन्यवाद प्रभु। जय श्री राम, जय जय श्री राम।